पीरियड्स, ये एक बिल्कुल ही नेचुरल बायोलॉजिकल प्रोसेस है ना? लेकिन फिर भी हमारे समाज में इसे लेकर इतनी खामोशी, इतनी शर्म क्यों है? आज हम एक ऐसे ही दमदार भाषण को समझने की कोशिश करेंगे जिसने संसद में इसी चुप्पी को तोड़ा था। चलिए देखते हैं कि ये कलंक असल में कितना गहरा है और इसे बदलने के लिए क्या किया जा सकता है। जरा इस बात को सोचिए। एक तरफ शराब और सिगरेट जैसी चीजें जो सेहत के लिए हानिकारक हैं, वो खुलेआम बिकती हैं, लेकिन दूसरी तरफ सैनिटरी पैड जो एक जरूरत है, उसे अखबार में ऐसे लपेटा जाता है मानो कोई छिपाने वाली चीज हो, कोई गुनाह हो। ये एक लाइन ही हमारे समाज के गहरे दोगलेपन को सामने रख देती है। तो मतलब समस्या की जड़ यही है। एक तरफ वो है जो प्राकृतिक है, जो सच है, जैसे पीरियड्स जो कि विज्ञान और बायोलॉजी का हिस्सा है, और दूसरी तरफ वो है जिसे समाज ने बना दिया है, एक अप्राकृतिक कलंक, एक जबरदस्ती की चुप्पी। और ये चुप्पी अक्सर महिलाओं के प्रति एक पुरानी दकियानूसी सोच से जन्म लेती है। तो चलिए सबसे पहले इसी कलंक और चुप्पी की परतों को थोड़ा और खोलते हैं। ये समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे एक बिल्कुल सामान्य शारीरिक प्रक्रिया को एक सामाजिक शर्म का विषय बना दिया गया। देखिए, ये जो कलंक है ना, ये सिर्फ एक शब्द नहीं है, ये एक एहसास है सामाजिक शर्मिंदगी का। और ये आता कहाँ से है? ये उन पुरानी सांस्कृतिक और धार्मिक धारणाओं से आता है जो महिलाओं को उनके पीरियड्स के दौरान अशुद्ध या अपवित्र मानती हैं। और इसी सोच की वजह से इस पर खुलकर बात करना भी मुश्किल हो जाता है। और ये सिर्फ कुछ लोगों की कहानी नहीं है, आंकड़े तो सच में चौंकाने वाले हैं। 61.4% लड़कियां ये मानती हैं कि उन्हें पीरियड्स को लेकर सामाजिक शर्मिंदगी महसूस होती है। मतलब हर 10 में से 6 से ज्यादा लड़कियां इस बोझ को महसूस करती हैं। ये बहुत बड़ा नंबर है। और ये शर्मिंदगी सिर्फ एक भावना बनकर नहीं रह जाती, इसके असली परिणाम होते हैं जो रोजमर्रा की जिंदगी में दिखते हैं। रसोई में जाने पर पाबंदी लग जाना, त्योहारों और सामाजिक फंक्शन से दूर रखा जाना और अशुद्ध होने का लेबल लगा दिया जाना, ये सिर्फ शर्म नहीं है, ये साफ साफ भेदभाव है। लेकिन अब हमें इस मुद्दे को देखने का नजरिया बदलने की जरूरत है। ये किसी एक लड़की या महिला की पर्सनल प्रॉब्लम नहीं है। नहीं, ये पूरे समाज की, हम सब की एक सामूहिक विफलता है। एक पल के लिए इस सवाल के बारे में सोचिए। जब एक लड़की अपने पीरियड्स की वजह से स्कूल नहीं जा पाती, शायद क्योंकि वहाँ साफ टॉयलेट नहीं है या पैड्स नहीं है, तो ये किसकी नाकामी है? उस लड़की की या फिर हमारी? जवाब बिल्कुल साफ है। ये उस लड़की की कोई निजी समस्या नहीं है, ये समाज की विफलता है जिसने उसे एक सुरक्षित और सपोर्टिव माहौल नहीं दिया। ये हमारी नीतियों की, हमारी पॉलिसीज की विफलता है जो स्कूलों में पानी, पैड और प्राइवेसी जैसी बुनियादी ज़रूरतें भी पक्की नहीं कर पाईं। तो फिर इसका हल क्या है? सिर्फ समस्या गिनाने से तो काम नहीं चलेगा। आइए अब उन ठोस कदमों पर नजर डालते हैं जो इस स्थिति को सच में बदल सकते हैं। यहाँ एक दो तरफा समाधान सुझाया गया है। पहला है पहुंच, यानी स्कूलों, आंगनवाड़ी सेंटर्स और हेल्थ सेंटर्स के जरिए सैनिटरी उत्पाद आसानी से और कम कीमत पर या मुफ्त में मिले। और दूसरा, जो शायद इससे भी ज्यादा जरूरी है, वो है शिक्षा। लेकिन ये शिक्षा सिर्फ लड़कियों के लिए नहीं, लड़कों के लिए भी उतनी ही जरूरी है, क्योंकि जब तक लड़के इस विषय को नहीं समझेंगे, तब तक समाज की ये चुप्पी कभी नहीं टूटेगी। और अब हम इस बहस के सबसे ज़रूरी हिस्से पर आते हैं। ये सिर्फ एक सामाजिक मुद्दा नहीं है, ये हमारे मौलिक मानवाधिकारों से जुड़ा हुआ मामला है। हमें ये समझना होगा कि मेंस्ट्रुअल हाइजीन कोई छोटा मोटा मुद्दा नहीं है, ये एक बुनियादी स्वास्थ्य का मुद्दा है। ये देश की आधी आबादी की सेहत और भलाई से सीधा सीधा जुड़ा है। सिर्फ स्वास्थ्य ही नहीं, ये शिक्षा का भी मुद्दा है। सोचिए, जब कोई लड़की सिर्फ कलंक या सुविधाओं की कमी के कारण स्कूल छोड़ देती है, तो हम सिर्फ उसका भविष्य नहीं बल्कि पूरे देश की क्षमता को सीमित कर रहे हैं। और इससे भी बढ़कर ये गरिमा का मुद्दा है। हर इंसान को अपने शरीर के बारे में बिना शर्मिंदा हुए जीने का हक है। ये डिग्निटी का सवाल है। और आखिरकार ये समानता का सवाल है। पीरियड्स किसी के सपनों या अवसरों के रास्ते में दीवार नहीं बन सकते। जब तक हम ये पक्का नहीं करते, तब तक हम सच्ची जेंडर इक्वालिटी की बात नहीं कर सकते। देखिए, बात यहाँ हमदर्दी या दया की है ही नहीं। महिलाओं को किसी की सिंपैथी नहीं चाहिए, उन्हें चाहिए समानता, बराबरी का हक। हर किसी को आगे बढ़ने का एक जैसा मौका मिलना चाहिए। तो अब चुप्पी को तोड़ना होगा और उसकी जगह गरिमा की बात करनी होगी।
सिर्फ दिखावे के लिए कुछ करने से मतलब टोकनिज्म से बात नहीं बनेगी। अब जरूरत है ठोस अधिकारों की। ये सिर्फ जागरूकता फैलाने की नहीं, बल्कि असल बदलाव लाने की पुकार है। तो हम आज की बात इसी एक सवाल पर खत्म करेंगे, एक ऐसा सवाल जो इस पूरी बहस की जड़ है कि अगर पीरियड्स बायोलॉजी का एक नेचुरल हिस्सा है, तो फिर समाज की प्रतिक्रिया एक हानिकारक आइडियोलॉजी, एक विचारधारा क्यों बन गई है? सोचिएगा जरूर।